The viral of cough, cold, flu, diarrhea is really very common right now. Every second person is suffering from this. यहाँ आज मैं फ्यू टिप्स देने वाली हूँ. जस्ट अ रिमाइंडर, बीइंग इंडियंस हमारे कल्चर में वैसे भी है ही ये होम रेमेडीज, लेकिन एक रिमाइंडर देती हूँ. फर्स्ट, स्टार्ट गार्गलिंग विथ वार्म वाटर, ल्यूक वार्म, गर्म नहीं. उसमें थोड़ा सा हल्दी, घी एंड सॉल्ट, ये कॉम्बिनेशन से गार्गल कीजिए इन द मॉर्निंग. दे विल नॉट ओनली सूद बट दे आर ऑल्सो एंटी इन्फ्लेमेटरी, और वो फेलगम निकालेगा. सेकेंड, ब्रेकफास्ट के लिए राब लीजिए, गोंद का राब, which will be very good again for soothing and as it will give you good energy for your breakfast meal. Also try to have soups में amazing vitamins होते हैं, और soups में specially colorful vegetables जैसे carrot है, beetroot है, onion भी bronchitis के लिए बहुत अच्छा है, tomato है. ये सब antioxidants and vitamins का superb combination है that will help you. Third, try to use सूंठ, ginger powder. जिंजर पाउडर हमने हमारे पहले के वीडियो में भी बताया था, इज वेरी वेरी गुड. इट इज एन इम्यूनिटी बूस्टर. उसका लेप बना के साइनस पॉइंट्स पे लगाइए इन द नाइट व्हेन यू स्लीप. इन द मॉर्निंग you will be all unclogged. All the sinuses will be open. You'll be much fresher. You'll sleep better in the night. It will give you energy.